झूठ पर कुछ कविताएं। पहली, कल रात सपने में देखा झूठ की बूंदें गिर रही हैं। उन्हें इकट्ठा करना तो दूर, कोई बच बचा कर भी नहीं चल रहा है। उन बूंदों से साफ हो रहा था आसमान, उन्हीं बूंदों से स्वच्छ हो रही थी सड़कें, और बाजार में भीड़ बढ़ती जा रही थी। उन्हीं बूंदों से बन रही थी एक गंगा, घाट पक्के हो रहे थे और जुट रहे थे श्रद्धालु। वैसे ही कुछ बूंदों ने शायद धो दिया मेरी नींद को। मैं सुबह उठा और शामिल हो गया उसी भीड़ में। धुल गया था मेरा सपना भी। भीड़ ने मुझे बताया कि ऐसे धुले हुए सपने को ही सच कहते हैं। दूसरी कविता। यह जो मकान है मेरा, यह बहुत झूठ बोलता है। बार बार समझाता हूँ मैं कि झूठ बोलना बुरी बात है, पर यह बाज नहीं आता। कल इसने मुझसे कहा कि इसके कमरे बड़े महफूज हैं और इन कमरों में ठंड नहीं लगती। परसों इसने चिकने फर्श को संतुलन का पर्याय बताया था, और मुझे लगता है आज यह दीवारों में सीलन न होने की बातें भी कहेगा। मुझे महसूस होता है जैसे इस मकान का हर अंग, हर क्षण झूठ बोलने के लिए कुलबुला रहा हो। मुझे अपनी किताबों में भी इसके थरथराते होठ नजर आने लगे हैं। मुझे लगता है मैं अगर सच पढ़ नहीं पा रहा हूँ तो इस मकान के कारण ही। जो मेरा सच है वह इस मकान का झूठ है, या यह भी हो सकता है कि मेरे मकान का सच ही मेरा झूठ हो चुका हो। वैसे भी बड़े बड़े कमरों में अपने कोने जैसी जगह ठीक से होती नहीं। कभी कोई दरवाज़ा या कोई खिड़की अचानक ही हिल जाती है और समय निकलता जाता है, इस भ्रम में कि खटका झूठा था या सच्चा। मेरा मकान दिनों दिन वाचाल होता जा रहा है। मुझे दीवारों से निकलते शब्दों का और छतों से गिरते वाक्यों का आभास होने लगा है। मुझे लगता है जैसे यह शोर मेरे ऊपर नहीं, मेरे अंदर गिरेगा। उस दिन यह मकान नहीं रहेगा, मैं रहूँगा, पर अपने अंदर इतना सारा कोलाहल समेटे, जिधर भी निकलूँगा लोग मुझे मुझसे नहीं, मेरे मकान से पहचानेंगे। अगली है। बच्चे झूठ पकड़ लेते हैं किसी गेंद की तरह, बड़े झूठ उछालते हैं किसी बाजीगर की तरह, और फिर उन्हें पकड़ते हैं सच की तरह। अगली है। ऐसा नहीं है कि झूठ के नीचे हमेशा सच दबा मिले। ऐसा नहीं है कि झूठ के नीचे हमेशा सच दबा मिले। झूठ की भी परतें होती हैं, वैसी ही जैसे दुख की। सच तो कहीं और होता है, शायद किसी सुदूर हाशिए पर, जहाँ सिर्फ हवा बची रहती है। बची हुई उस हवा में मिलती हैं कुछ सांसें, जिनमें अपनी सांस को मिलाकर मुझे खुश हो जाना चाहिए कि मैंने सुख पा लिया। पर हाशिए की खुशी खुशी मानी नहीं जाती। सांसें ठंडी लगती हैं, इतनी ठंडी जैसे सिद्धांतों और फलसफों की जमी हुई बर्फ, और सिहरन से घबराता हूँ मैं। इसीलिए सच की ठंडी सांस लेकर मैं झूठ बोलता हूँ, बार बार बोलता हूँ। दुख होना चाहिए पर महसूस नहीं होता। और अंतिम है। मेरे झूठ हमेशा मुझसे आगे निकल जाते हैं। मैं अगर 2 कदम चलूं तो वे 4 चलते हैं, और बार बार पीछे मुड़कर मुझे ऐसे घूरते हैं कि मेरे कदम अनायास तेज हो जाते हैं। उम्र की शिथिलता लागू नहीं होती मेरे झूठों पर। मुझे यकीन है उन्हें मेरी उम्र का भी अंदाज़ा नहीं है। उन्होंने मेरे नक्षत्रों को साधा है और मेरे ग्रहों पर सवारी की है। हर स्तुति में, हर एक वंदना में, हर उस हवन में जिसमें धुआं उठता है, शामिल रहते हैं मेरे झूठ, मेरे दोस्तों और रिश्तेदारों की तरह। अपनी आशाओं के साथ, अपनी आशंकाओं के साथ और अपनी कुंठाओं के साथ मैं दान करता चलता हूँ उस द्रव्य का जो मेरे भीतर बड़ी तेजी से कम होता जा रहा है।
कुछ इस तरह मैं पीछे पीछे चलता हूँ अपने झूठों के।